संत रविदास की वाणी और विरासत को जन जन तक पहुंचा रही मध्य प्रदेश सरकार। सागर जिले के बड़तूमा में होगा संत रविदास मंदिर का निर्माण। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी 12 अगस्त को करेंगे भूमि पूजन। रुपए 100 करोड़ की लागत से मंदिर, स्मारक और कला संग्रहालय लेगा आकार। संत शिरोमणि रविदास जी का संदेश होगा साकार।